सैमसंग गैलेक्सी J7 प्राइम। तो गाइज़ आज मैं आपको इसका जीमेल अकाउंट बाईपास करने बता रहा हूँ, तो आप इस वीडियो को ध्यान से और पूरा देखिएगा। जिसका एंड्रॉयड वर्जन 8.0 है। तो सबसे पहले एक सिम लेना होगा जिसमें सिम पिन लॉक होना ज़रूरी है और उसे सिम में आपको लगाना होगा। सिम लगाते के साथ ही उसमें एक पिन मांगेगा। ये देखिए, सिम लगाएं, सिम पिन मांगा, फिर आपको सिम को बाहर निकालना है और बाहर निकालते के साथ ही आपको पावर बटन से स्क्रीन लॉक कर देना है। ये देखिए, निकाले लॉक। चलिए, एक बार लेट हो गया, एक बार फिर से ट्राई करते हैं। सिम लगाएं और सिम निकालते के साथ पावर बटन से आपको स्क्रीन लॉक कर लेना है। दूसरे बार भी नहीं हुआ, एक बार फिर से ट्राई करते हैं। सिम लगाएं और सिम निकालते के साथ पावर बटन से स्क्रीन को लॉक कर लेना है। इस बार भी नहीं हुआ, एक बार और ट्राई करते हैं। देखिए, जी हाँ, हो गया। अब सिम को आपको बाहर निकाल लेना है। ओके पे क्लिक किए, इसको हल्का सा स्लाइड किए और नोटिफिकेशन बेल है वहाँ पे क्लिक किए और नोटिफिकेशन सेटिंग में क्लिक करना है। ये आ जाएगा। उसके बाद आपको सबसे नीचे यूट्यूब दिखेगा, यूट्यूब पे क्लिक करना है और इन ऐप नोटिफिकेशन सेटिंग पे क्लिक करना है। फिर अबाउट पे क्लिक करना है, प्राइवेसी पॉलिसी पे क्लिक करना है। ये सैमसंग ब्राउज़र ओपन हो गया। फिर आपको सिंपली यहाँ पे टाइप करना है frpfile.com/bypass। ये देखिए, आ गया। इसी को आपको ओपन करना होगा। हालांकि अब इसका एंड्रॉयड वर्जन 8.0 है, तो इसका गूगल अकाउंट मैनेजर 8 डाउनलोड करना होगा और बाईपास FRP 1.0, ये दोनों डाउनलोड कर इसके डाउनलोड फाइल में जाकर दोनों को इंस्टॉल करना है। तो सबसे पहले गूगल अकाउंट मैनेजर इंस्टॉल कर लेते हैं। यहाँ से इसको परमिशन दिए और इंस्टॉल पे क्लिक किए, इंस्टॉल हो रहा है। डन किए। अब FRP बाईपास को भी इंस्टॉल करना है। अब इसे होने के बाद ओपन कर लेना है और ऊपर में जो 3 डॉट है वहाँ पे क्लिक किए, साइन इन पे क्लिक किए, ओके में क्लिक किए और यहाँ पे आपको खुद का जीमेल अकाउंट इसमें यहाँ पे लॉगिन कर लेना है। ये देखिए, हो गया। अब साइन इन पे क्लिक किए, साइन इन हो रहा है। अब साइन इन हो जाने के बाद आपको मोबाइल को रीस्टार्ट करना है। ये रीस्टार्ट हो रहा है। और रीस्टार्ट हो जाने के बाद मोबाइल को जैसे आप सेटअप कंप्लीट करते हैं वैसे ही सेटअप को कंप्लीट कर देना है। ऑन हो गया। और सबसे पहले नेक्स्ट पे क्लिक किए, फिर से नेक्स्ट, फिर यहाँ पे टिक लगाकर फिर से नेक्स्ट, यहाँ पे भी नेक्स्ट, यहाँ पे डोंट रिस्टोर, नेक्स्ट, नो थैंक्स पे टिक लगा के स्किप एनीवे,
फिर मोर पे क्लिक किए, फिर एक्सेप्ट पे क्लिक किए, स्किप, फिनिश हो जाने के बाद आपको इसका वाईफाई क्लोज कर देना है, वाईफाई को बंद कर देना है। हो गया वाईफाई बंद। यहाँ पे से कट किए, फिर से कंटिन्यू में क्लिक किए, स्किप पे क्लिक किए, फिर से स्किप पे क्लिक किए, लेटर पे क्लिक किए, हो गया आपका मोबाइल ऑन। अब इसके सेटिंग में जाकर आपको फैक्ट्री डाटा रीसेट कर देना है बस।